दोस्तों ये लड़की इस लड़की की गर्दन को देखती है जो कि जली हुई होती है। वो लड़की उसे बताती है कि समय खत्म होने पर यहाँ पर तेजाब की बारिश होती है और उसे रोकने के लिए हमें एक चाबी चाहिए जिससे ताला खुल सके। लेकिन इन लड़कियों के पास ज्यादा समय नहीं होता क्योंकि तेजाब की बारिश कभी भी हो सकती है। तो ये लड़कियां उस ताले की चाबी को ढूंढने में लग जाती है। इनमें से एक लड़की चाबी को ढूंढने के लिए ऊपर चली जाती है और उसे वहाँ पर चाबी मिल जाती है, लेकिन वो चाबी रेलिंग में बंधी हुई होती है जिसे निकालने में काफी समय बर्बाद हो जाता है। लेकिन फिर भी बड़ी मेहनत से ये उसे निकाल लेती है और ताला खोलने के लिए नीचे खड़ी दूसरी लड़की को चाबी दे देती है। और अब बारिश होने में सिर्फ 10 सेकंड बाकी है, तभी चाबी से ये लड़की ताले को खोल देती है। लेकिन वहाँ पर एक और लॉक लगा होता है जिसे देखकर ये सभी लड़कियां डर जाती है क्योंकि तेजाब की बारिश शुरू होने ही वाली थी। लेकिन दुकान के ऊपर लगा छप्पर उन्हें बचा लेता है।